बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाई? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ जहाँ रहें खुश रहें आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन सुम आमीन। तो आज मैं एक देसी टोटका लाई हूँ जो नज़ला ज़ुकाम खांसी को आपका जो दवाइयाँ नहीं इस्तेमाल करना चाहता तो वो ये करे मुसलसल, इंशाल्लाह उनको बहुत फ़ायदा होगा इसमें। तो देसी है टोटका, तो इसे बनाने के लिए मैं आपको तरीका बताती हूँ। यहाँ ले लें जी देसी घी लिया मैंने आधा कप मेल्टेड, आधा कप देसी घी ले लिया। देसी घी बहुत इम्पोर्टेंट है इस रेसिपी में, देसी घी होना चाहिए। और आधा कप ही मैंने ले लिया, नॉर्मल कप लिया, ज़्यादा बड़े वाला नहीं लिया। मग जो है नॉर्मल जो चाय के कप हैं वो ले लिए सूजी मैंने। और इन दोनों को मैंने थोड़ा सा भून लेना है। अच्छी तरह हमने भूनने के बाद इसमें जो हमने डालने हैं ड्राई फ्रूट, वो सोगी और बादाम है। वो हमारी नानी दादी जो है ना वो ही डालती थी, वो बहुत ताकतवर है और इससे ना हमारे नज़ला ज़ुकाम खांसी में बहुत फ़ायदा होता है। तो जो लोग दवाइयाँ नहीं यूज़ करना चाहते उनके लिए ये बहुत ज़बरदस्त है, तो हेल्दी और ताकतवर भी है। तो यहाँ मैंने उसको भून लिया है। बादाम ले लिए थे, 15 से 20 बादाम लेकर दरदरा कर लिए हैं। और किशमिश है जी देसी लेनी है, सोगी आपने आपने फार्मी नहीं लेनी, देसी वाली लेनी है। बादाम भी देसी वाले लेने हैं। तो यहाँ हमारी बुनाई हो गई है कंप्लीट। ये लाइट ब्राउन कलर का हो गया है। इस वीडियो में कम लग रहा है लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा है और खुशबू भी बहुत अच्छी आना शुरू हो गई है। तो अब इसमें 2 से ढाई गिलास हम पानी डालेंगे। तो ये हलवा नहीं बनना जी, हलवे में पानी कम डाला जाता है। ये हमारा जो है ना सीरा है, इसमें ज़्यादा पानी इस्तेमाल होता है और इसको लिक्विड फॉर्म में रखा जाता है, पतला रखा जाता है। यहाँ मैंने शक्कर डाली है, देसी नुस्खा है तो देसी चीज़ें ही डालेंगे। तो आपने शक्कर या गुड़ डालना है, आपने चीनी नहीं डालनी है। तो अपने टेस्ट के हिसाब से डालेगा। मैंने आधा कप डाल लिया है। इसमें मीठा ना ज़्यादा है ना ही कम है। तो बहुत मज़े का है, इंशाल्लाह आपको ताकत भी मिलेगी। इसको पीने का तरीका भी बता दूँगी, बहुत आसान है। तो आपने इसको मिक्स करते जाना है कि ये नीचे नहीं लगे। जब सूजी फूलती है तो नीचे लगना शुरू हो जाती है। तो आपने कोशिश करनी है आहिस्ता-आहिस्ता, ये देखें पकना शुरू हो गया और इसकी थिकनेस भी आहिस्ता-आहिस्ता गहरी होती जा रही है। ये पानी की जगह अब ये सूजी फूल रही है और इसका हलवा टाइप चीज़ बन रही है ये। तो ये देखिए थिकनेस देख लें, माशाल्लाह जी काफ़ी हो गई है। और अब मैं इसे उतारूँगी और मैं आपको फाइनल दिखाऊँगी कि इसकी थिकनेस कितनी है। तो पीने का तरीका भी बताऊँगी अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ देखिए जी माशाल्लाह माशाल्लाह हमारा ये तैयार हो चुका है और इतना ज़बरदस्त है। इसमें सोगी बादाम डाले थे हमने ड्राई फ्रूट के तौर पर, अगर नहीं डालना चाहते तो ना डालिएगा, लेकिन डालेंगे ना तो बहुत ज़्यादा आपके दिमाग को और आपकी हेल्थ को भी सुकून मिलेगा इंशाल्लाह ताला। क्योंकि ताकतवर चीज़ें हैं तो लाज़मी डालिएगा, थोड़ी-थोड़ी डाल लीजिएगा। तो पीने का तरीका ये है जी, आपने इसको बना लेना है। रात को जब पीना है तो आपने ताज़ा-ताज़ा बना लें इसको। और रात को जब आपने लगे कि आप सोना चाहते हैं, पानी नहीं आपने पीना, तो एक छन्नी आपने ये वाला जो है ना सीरा पी लेना है। और इससे के बाद आपने 2 से 3 घंटे बिल्कुल पानी नहीं पीना और जब भी पीना है थोड़ा-सा नीम गर्म करके पीना है आपने, अगर 2-3 घंटों के अंदर आपको पीना पड़े तो। ये है जी तरीक़ाकार इसका। और बहुत आसान है, आप बहुत सिंपल सा है, आप लाज़मी बनाएँ। जो दवाइयाँ नहीं खाना चाहते वो बनाएँ। अपने दोस्त अज़ीज़ रिश्तेदारों के साथ लाज़मी शेयर करें। आजकल नज़ला ज़ुकाम खांसी हो रही है। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है, बेल के बटन को ऑल पर सेट करना है। इससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। दुआ में याद रखिएगा, इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ नए अंदाज़ के साथ आपकी बहन फिर हाज़िर होगी। अल्लाह हाफ़िज़।